अस्सलामुअलैकुम। मैं आपको आज सौंफ उगाने का तरीका सिखाना चाहता हूँ। ये बहुत इजी प्रोसेस है। इसके साथ आप घर पर ही सौंफ उगा सकते हैं, वो भी बाज़ार वाली सौंफ से। ये देखें, आप देख सकते हैं मेरे छोटे छोटे सौंफ के पौधे निकल आए हैं। ये आपने उगाने हैं जब गर्मियाँ और थोड़ी थोड़ी गर्मी शुरू हो रही है। और सर्दियों के मौसम में हर किसी ने नहीं उगाने, क्योंकि ये बीज आपके बड़े बड़े ख़राब हो जाते हैं और गल सड़ जाते हैं। इसकी वजह से पौधे नहीं बन पाते। अब धूप है, इसकी वजह से पौधे बहुत अच्छे ग्रोथ कर रहे हैं, आप देख सकते हैं। और ये हमने हाल में के लिए बेहतरीन चीज़ है, और हम घर पर इसे बहुत आसानी के साथ उगा सकते हैं। और मेरी गार्डनिंग देखना चाहते हैं